चलो बेटा ठीक से कमर हिलाओ और थोड़ी अदाएं दिखाओ, तभी तो वीडियो वायरल होगी। अच्छा ऐसे स्टेप कर, मैं करके बताती हूँ। देख ऐसे कर, थोड़ी कमर हिला, ऐसे अदाएं दिखा, ये तो वायरल होगी वीडियो। अच्छा ऐसे वायरल होती है वीडियो? तो सुनो, सबसे पहली बात तो इसे कमर हिलाना नहीं, पूरा का पूरा कमरा हिला देना कहते हैं। और भैया इनकी अदाओं को दिखकर एक बार नूरा फतेह भी शर्मा जाए। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? अरे यार रिस्तान भाई आओ यार आओ, देखो तुम्हारी बेगम पगला गई है, क्या करवा रही है बच्चों से। अरे रिस्तान भाई तुम्हारी बेगम इस ज्ञानी बाबा आश्रम को अंजलि अरोरा का अड्डा बनाने पे तुली है, और तुम्हारे इस ज्ञानी बाबा आश्रम में छोटी और मोटी अंजलि अरोरा तैयार हो रही है।